आज मैं गया था चोरपेट मार्केट। चोरपेट मार्केट इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे सारे चोरी के पेट्स मिलते हैं यार। और देखो दारू की बोतलों में मछलियाँ मिल रही है यार, कुछ नहीं तो ये ऑक्सीजन कैसे लेंगे, ऊपर से तो बंद कर रखा है यार। और ये देखो बत्तख, 100 रुपए की एक बत्तख को इसी भी ले लो, 200 रुपए में दोनों। और ये देखो मिट्टू, ये बोलता भी है और ये सिर्फ 350 रुपए का दे रहा है ये बोलने वाला तोता। और ये देखो 100 रुपए में कोई सा भी कबूतर ले लो। कॉकटेल 100 रुपए का और खरगोश के बच्चे 50 रुपए के। लेकिन हमें चाहिए था बजरी तोता जो कि हमें 20 रुपए का मिल चुका है। हमने अपने बजरी तोते के लिए लिया यार, हमारे पास फीमेल या मेल लेना था हमें, तो हमने ले लिया। अब लेके चलते इसको घर और डालते इसके नए घर में। इसको मैं कल लेकर आ गया था, अब इसको डालते इसके नए घर में। हमारे वाले का पता नहीं क्या होगा, मार पिटाई ना करने यार, आपस में लड़े ना, ये देखो एक दूसरे को देख रहे हैं। बस इनकी अच्छी बॉन्डिंग बन जाए यार बस। चलो इनका नाम भी क्या रखना बता देना कमेंट में।